क्यों रे, क्या कर रहा तू? भैया टीवी देख रहा। टीवी देख रहा? बर्तन कौन धोएगा? ठीक है मैं देखता हूँ। जा बर्तन धो। कहाँ गए ममता भरे दिन, कैसे कोई। ओए कामचोर, हाँ भैया। भैया मत बोल, सोतेला भाई है, सोतेले की तरह रहे, ठीक है ना? हाँ मेरे पैर दबा। क्यों रे कामचोर, तेरे को पाँव दबाना भी नहीं आता? चल जा यहाँ से, काम कर तेरा। थोड़ा सा भूख लग रही है, पहले खाना खा लेता हूँ फिर काम करूँगा। यहाँ पे तो कुछ खाने को है ही नहीं। सुना है जहाँ